हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे अपने घर पर। दोस्तों, आज डेट है हमारी 8 अक्टूबर। आज हम अपनी टाइपिंग प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। देखते हैं कि आज हमारी टाइपिंग कितनी आती है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में, और कहाँ हमारी मिस्टेक होती है ये भी आपको दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी टाइपिंग। दोस्तों, मैंने अपनी इंग्लिश की टाइपिंग कंप्लीट कर ली है। ये रहा मेरा इंग्लिश का परफॉर्मेंस डैशबोर्ड। स्टॉक टाइप हमारे 894 और टोटल वर्ड बैठे हैं हमारे इसमें 178.8। हमारी फुल मिस्टेक हुई है इसमें 3 और हाफ मिस्टेक हुई है इसमें 1। टोटल रॉन्ग वर्ड हो गए हमारे 3.5 हमारे रॉन्ग वर्ड हो चुके हैं इसमें। और जी हमारे नेट रॉन्ग वर्ड कितने हो गए हैं 0, क्योंकि हमारे 5 वर्ड माफ़ हैं इसमें। और जी हमारी नेट स्पीड आई है इसमें 35.76। ये हमारी नेट स्पीड आई है इसमें। हमारे टोटल बैक स्पेस में यूज़ हुए हैं 133। और जी हमारा रिजल्ट आया है इसमें क्वालिफाइड। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का इंग्लिश का टाइपिंग का रिजल्ट। देखिए, मैं आपको पैसेज दिखाने वाला हूँ। हमारा पैसेज कैसा था दोस्तों, ये था हमारा ओरिजिनल पैसेज जो हमको देख कर टाइप करना था। और ये मेरा टाइप किया हुआ है इधर, जो मैंने टाइप किया है अपना, जिसकी मैंने टाइपिंग की है। ये मेरा पैराग्राफ है। जो देखिए, गलती ये रही, एक ये रही गलती, एक ये रही और एक ये रही, एक ये रही, ये 4 गलती हैं। अब मैं करने जा रहा हूँ अपनी हिंदी की टाइपिंग। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमारी हिंदी की टाइपिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम आपको दिखाने वाले हैं इसका हमारा क्या परफॉर्मेंस रहा हिंदी में। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं। दोस्तों, ये रहा हमारा हिंदी का परफॉर्मेंस डैशबोर्ड। दोस्तों, इसमें हमारे टोटल की स्टॉक टाइप हुए हमारे 750, जिसमें हमारे वर्ड बैठते हैं, इसमें वर्ड बैठते हैं हमारे 150। हमारी फुल मिस्टेक कितनी हुई है इसमें 2, हाफ मिस्टेक कोई नहीं हुई है इसमें। और जो टोटल रॉन्ग वर्ड हो गए हैं इसमें 2। नेट रॉन्ग वर्ड कितने हो गए हमारे 0। और जो नेट टाइपिंग स्पीड कितना है हमारी 30। और हमारे बैक स्पेस कितना है इसमें हुए इसमें बैक स्पेस कितने काउंट हुए इसमें 135। और रिजल्ट करा हमारा क्वालिफाई। और जी आपको दिखाने वाले हैं कि हमारा टाइपिंग का पैराग्राफ कैसा था।
दोस्तों ये था हमारा आज का टाइपिंग पैराग्राफ। देखिए ये हमारा ओरिजिनल पैराग्राफ, जिसमें से हमें देख के टाइप किया है हमने, ये था, और जो हमने टाइप किया है ये इधर लिखा हुआ रहा है। इसमें हमारी बस केवल ये मिस्टेक एक ये रही और एक ये रही मिस्टेक, 2 मिस्टेक हैं, बाकी कोई मिस्टेक नहीं। तो दोस्तों आज की हमने अपनी टाइपिंग कंप्लीट कर लिया। दोस्तों आज की जो टाइपिंग स्पीड रही है वो पहले से अच्छी रही है, पहले से थोड़ी ज़्यादा ही है स्पीड। तो दोस्तों आपको भी कुछ टाइपिंग से रिलेटेड कुछ पूछना हो तो वो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको जरूर दिया जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको वीडियो की पल पल की खबर मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।